अस्सलामुअलैकुम जी। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स.उर्दू। तो आज हम यह एक रिचार्जेबल लाइट तैयार करेंगे। ये एक मेरे पास रिचार्जेबल लाइट है। आज हम इसको रिपेयर करेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर क्या फॉल्ट है। मैं आपको इस लाइट के बारे में कुछ गाइड भी करूँगा, ठीक है जी। तो अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो मैं पहले आपको इसका बता दूं कि इसके अंदर एक बल्ब भी लगता है, जो कि यह सामने फ्रंट का जो होल बना हुआ है यहाँ पर एक बल्ब लगता है, वो भी इसके साथ ही जलता है। अगर उसको जलाना हो तो फिर वो इधर लगा लेते हैं। जब लाइट चली जाती है तो ये हमारी लाइट ऑन हो जाती है और ये जो बीच वाला जो बल्ब है हमारा वो ऑफ हो जाता है। तो ये सारा सिस्टम कैसे वर्क करता है ये सारा मैं आपको गाइड करूँगा, लेकिन अभी मैं इसको खोलता हूँ और फिर आपको बताता हूँ कि इसके अंदर क्या मसला है। जी। तो अब हम इसको चालू करके देखेंगे। तो ये मेरे पास एक बल्ब है, तो ये बल्ब मैं इसके साथ लगा रहा हूँ। सही हो गया जी। तो ये मैंने इसके साथ ये बल्ब लगा लिया है। तो अब हम इसको चेक करते हैं चालू करके और देखते हैं कि ये कैसे काम करती है, इसका वर्किंग जो स्टेप है वो कैसे होता है। तो मैं इसको चलाता हूँ अभी। तो ये आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये देखें हमारा बल्ब चालू हो रहा है यहाँ से। जब मैं ये वायर्स आपस में मिला रहा हूँ तो ये हमारा बल्ब चालू होता है, ठीक है जी। अगर हम इसको यहाँ पर करंट दें तो ये आप देख सकते हैं कि हमारा बल्ब चालू नहीं हो रहा। फ्रंट वाला जो ये हमारा बल्ब है ये चालू नहीं हो रहा। सही हो गया जी। तो ये आप देख सकते हैं ये हमारा बल्ब चालू नहीं हो रहा। तो ये आप देख सकते हैं, ठीक है जी। मैं आपको यहाँ से भी दिखा दूँ। तो जब मैं इसको यहाँ से लगाता हूँ तो ये हमारा बल्ब चालू नहीं होता। आपके पास होल्डर होगा तो आप होल्डर लगा लें। मेरे पास होल्डर अभी अवेलेबल नहीं है, सही है जी। तो मेरे पास अभी होल्डर अवेलेबल नहीं है, तो मैं इस वजह से इस वायर को लगा के आपको चेक करवा रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये बल्ब ऑन नहीं हो रहा। सही है जी। तो इसके अलावा चार्जिंग मैं आपको चेक करवा दूँ। तो मैं चार्जिंग आपको चेक करवा देता हूँ। बल्ब को मैं निकाल देता हूँ, साइड में रख लेता हूँ और मैं आपको इसकी चार्जिंग भी चेक करवा देता हूँ, ठीक है हो गया जी। ये आप चार्जिंग इसकी देख लें। ये यहाँ पर इसकी एलईडी ग्लो होती है, रेड एलईडी। तो वो हम चेक करते हैं अभी। तो आप ये देख सकते हैं कि वो भी ऑन नहीं हो रही, इसके अंदर कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। सही है जी। वो जो एलईडी है वो भी ऑन नहीं हो रही। तो अब हम इसका बल्ब चेक कर लेते हैं। हमारा जो बल्ब हमने लगाया था वो सही था या ख़राब था, पहले वो चेक कर लेते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि ये हमारा बल्ब सही था, लेकिन इस लाइट के ऊपर नहीं चल रहा था। सही है जी। ये इस लाइट के ऊपर नहीं चल रहा था। तो आज हम इस लाइट को रिपेयर करेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। सही हो गया जी। तो मैं अभी इस लाइट को खोलता हूँ जल्दी से। तो मैं जल्दी से खोल लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ जी। तो दोस्तों मैंने ये सारे नट खोल दिए हैं, ठीक है जी। तो मैंने सारे नट इसके खोल दिए हैं। अभी हम इसका कवर उतारते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि ये सारी टूटी हुई है वायर्स, और यहाँ से भी सारी वायर्स टूटी हुई हैं। असल में ये किसी ने खोली है जाके घर पे, फिर उसको शायद पले नहीं पड़ी तो उसने फेंक दी है किसी मिस्त्री के। बहरहाल इसने क्या किया है कि सारी तार वगैरह काट ली है, सारी वायर्स का काट लिया है। तो मैं इसकी सारी वायर्स को लगा लूँगा और उसके बाद मैं ये दो चीज़ें चेंज करता हूँ। एक ये फ्यूज़ और एक ये कंडेंसर। तो ये मैं दोनों निकालता हूँ और ये इन दोनों चेंज करने के बाद और जितनी भी वायर्स हैं मैं वो सारी लगा के फिर आपको डिटेल से बताऊँगा कि मैंने अभी इसमें क्या क्या किया हुआ है। क्योंकि अगर मैं इसको आपके सामने ही बनाना शुरू कर दूं तो ये मेरा बहुत ही टाइम ले लेगा और आप लोग भी इस पर काम नहीं करेंगे, आप बीच में से ही चले जाएंगे। तो इस वजह से मैं इसको पहले से ही क्लियर कर देता हूं और उसके बाद मैं आपको डिटेल से समझाऊंगा कि मैंने क्या क्या किया और कैसे किया, ठीक है जी। सही हो गया जी। तो बहरहाल मैंने इसको एक प्रेशर को चेंज किया है और मैंने इसके अंदर कुछ भी नहीं किया हुआ। और जितनी भी वायर्स इसकी टूटी हुई थी वो मैंने सारे इसकी वायर्स लगा ली है। और ये मैंने आपको बताया था कि मैं चेंज करूँगा, जो कि ये रेजिस्टेंस थी जो फ्यूज़ की जानिब से लगी हुई थी। बहरहाल ये तो सही है, ये शॉर्ट नहीं है, ये जली हुई नहीं है, क्योंकि ऊपर से इसका फ्रंट जल गया है
लेकिन ये इसकी जो वैल्यू है वो अच्छी तरह से शो करवा रही थी, तो इसलिए मैंने इसको वैसे ही लगा लिया जैसे इस पर से मैंने निकाली थी, क्योंकि इसकी जो वैल्यू है वो सेम ही है। ये इसकी वैल्यू ख़राब, ये जो है वो ख़राब नहीं है, ये ओके है, ये ख़राब नहीं थी, तो इस वजह से मैंने इसको ही लगा लिया वापस। सही हो गया जी। तो असल में इसका प्रिंट ऊपर से जला हुआ है, लेकिन ये खुद सही है। ठीक हो गया जी। तो मैंने इसको सारे को लगा लिया है। तो अब हम क्या करते हैं, इससे सारी लाइट को फिट करते हैं और फिर चला के देखेंगे कि ये हमारी लाइट सही तरह से वर्क करती है कि नहीं करती। सही हो गया जी। तो अब हम इसको चालू करते हैं और चेक करते हैं कि ये हमारी जो हमने लाइट को तैयार किया है वो हमारी सही तरह से वर्क करती है कि नहीं करती। तो पहले हम इसके ऊपर बल्ब लगा लेते हैं। पहले यही चेक कर लेते हैं कि हमारी जो लाइन है वो क्लियर हुई कि नहीं हुई, हमारा बल्ब चालू होता है कि नहीं होता। ठीक है जी। तो पहले हम इस बल्ब को चालू करके देखते हैं। तो अब इसके बल्ब को चालू करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि ये हमारा बल्ब चालू हो गया है। इसका मतलब यह है कि हमने जो इसकी जो लाइट बनाई थी वो सही तरह से वर्क कर रही है। लेकिन मैं आपको इसकी चार्जिंग चेक करवा देता हूँ। ये जो रेड लाइट है ये मैं आपको चेक करवा देता हूँ। सही हो गया जी। तो मैं आपको रेड लाइट चेक करवाने लगा हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि इसकी रेड लाइट अभी आने, और ये मैंने ऑफ़ कर दी इसको। ये दोबारा मैंने लगा लिया, ये ऑन हो गई। सही हो गया जी। ये ऑफ़ कर दी मैंने इसको, ये ऑफ़ हो गई है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखें, तो ये इसकी रेड लाइट ऑन हो गई है और ये ऑफ़ हो गई है। ठीक हो गया जी। तो दोस्तों मैंने इस लाइट को तैयार कर दिया है। तो ये मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ आप लोग मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो अब तक के लिए इतना ही। इंशाअल्लाह अगली वीडियो के लिए जल्द हाजिर होंगे। खुदा हाफ़िज़।